हाय फ्रेंड, गाड़ी है हमारे पास टोयोटा फॉर्च्यूनर। गाड़ी में कस्टमर कंप्लेन है कि गाड़ी में चेक लाइट आ रहा है और गाड़ी पिकअप नहीं ले रही। एक बार गाड़ी को मैं स्टार्ट किया, यहाँ पे चेक लाइट आ रहा है और बाहर की तरफ देखेंगे तो जो इंजन है हमारा, इंजन मिसिंग हो रहा है, मिस फायर हो रहा है। तो एक बार कवर खोल के देखेंगे कि क्या प्रॉब्लम है। सबसे पहले एक बार स्कैनिंग कर लेते, देखते किस चीज़ का प्रॉब्लम आ रहा है लिख के उसमें। यहाँ पे मैंने इग्निशन को ऑन रखा है और एक बार गाड़ी को स्कैनिंग कर लेते, देखते क्या प्रॉब्लम है। टोयोटा सोलह पिन, फॉर्च्यूनर 2011 का मॉडल है, तो 2009 से 15 तक करेंगे। ECM में चेक करेंगे क्या फॉल्ट है। रीड फॉल्ट कोड, तो यहाँ पे फॉल्ट कोड है एयर मास सेंसर का, इनटेक एयर टेम्परेचर सेंसर, फ्यूल टेम्परेचर सेंसर, इंजेक्टर सर्किट ओपन और स्टार्ट डब्ल्यूडी माल फंक्शन, थ्रोटल पैडल एक्चुएटर का है, टर्बो चार्जर, सुपर चार्जर, बहुत सारे फॉल्ट कोड है यहाँ पे। इंजेक्टर सर्किट ओपन, इन सबको मैं पहले एक बार क्लियर कर देता हूँ, क्लियर करके देखेंगे फिर। यहाँ पे मैंने क्लियर किया है। यहाँ पे फ्यूल टेम्परेचर सेंसर का आ रहा है और एक बार गाड़ी को स्टार्ट करेंगे फिर से। गाड़ी हमारी मिसिंग कर ही रही है, वापस से रीड फॉल्ट कोड करेंगे। तो यहाँ पे इंजेक्टर सर्किट ओपन का फॉल्ट कोड आ रहा है, लेकिन कौन से नंबर का है वो नहीं दिखा रहा है इसमें। तो इसके लिए हम लोग को इंजन का कवर खोलना पड़ेगा और उसके बाद चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम है इसमें। तो यहाँ पे अभी मैं इसका इंजन का कवर खोल रहा हूँ। यहाँ पे मैंने कवर खोल दिया है और यहाँ पे मैंने कवर खोल दिया है। इंटरकूलर है उसके ऊपर और जो प्रॉब्लम मिला है मुझे यहाँ पे देखेंगे अंदर की साइड में, तो ये 4 नंबर इंजेक्टर का वायरिंग चूहे ने खाया है। ये देख सकते हो, सॉकेट निकाला मैंने, इसकी वजह से हमारे गाड़ी मिसिंग हो रहा है और चेक इंजन लाइट आ रहा है। फ्यूल टेम्परेचर सेंसर, डीजल फिल्टर का जो फॉल्ट कोड आ रहा है वो डीजल फिल्टर का है। फ्यूल टेम्परेचर सेंसर का जो फॉल्ट कोड आ रहा था वो इसका था, तो उसका भी वायरिंग चेक कर लेंगे एक बार। जो हमारा वाइब्रेशन का मेन और मिस फायर पिकअप ड्रॉप का, तो ये इंजेक्टर का वायरिंग खाया है। तो इसको जॉइंट मारते हैं और देखते हैं हमारा प्रॉब्लम सॉल्व होता है क्या। हम लोग इसका इंटरकूलर खोल के ले रहे हैं ऊपर का, क्योंकि वायर अंदर से काटा है, प्रॉपर जॉइंट होएगा नहीं। खोल के अच्छे जॉइंट मारेंगे इसको। ये खोलो, यहाँ पे इंटरकूलर खोल दिया है और जो हमारा वायरिंग कटा हुआ है यहाँ पे कटा हुआ है, देख सकते हो। तो इसकी वजह से प्रॉब्लम आ रहा था और सॉकेट भी मेरा यहाँ पे। तो अब इसको मैं जॉइंट मार लेता हूँ। जॉइंट मारने के बाद लगा के देखते हैं हमारा प्रॉब्लम सॉल्व होता है क्या।
तो यहाँ पे अभी वायर जार्ड मार दिया है और फिटिंग करके ले रहे हैं उसका इंटरकूलर, और इसको पाइप लगा के सॉकेट सब लगा के एक बार स्टार्ट करके देखेंगे सबसे पहले हमारा प्रॉब्लम सॉल्व होता है क्या, क्योंकि इसमें सेंसर है तो फिर उसका फॉल्ट कोड जनरेट होएगा। तो अभी थोड़ा फिटिंग कर लेते हैं उसको। क्लिप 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 यहाँ पे अभी हम लोग टेम्परेरी लगा रहे हैं और एक बार इंजन स्टार्ट करके देखते हैं। बस करो भी, चाबी को ऑन करूँगा और इंजन को स्टार्ट करेंगे। तो इंजन स्टार्ट हुआ, जो हमारा मिसिंग का प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया। मैं आपको बाहर से दिखाता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो जो हमारा मिस फायर हो रहा था इंजन वो एकदम ओके हो गया है। और अभी जाएंगे फॉल्ट की तरफ, फॉल्ट को भी क्लियर कर लेते। यहाँ पे गाड़ी को स्कैनिंग कर लेते हैं। सोलह पिन यहाँ पे फॉर्च्यूनर 2011 का मॉडल है, 2010। ECM में चेक कर लेते हैं जो फॉल्ट कोड आ रहा था गया है क्या। लीड फॉल्ट कोड, तो यहाँ पे फॉल्ट कोड है, इसको क्लियर कर लेता हूँ सबसे पहले। ओके, तो यहाँ पे डीजल फिल्टर का आ रहा है, लेकिन जो हमारा इंजेक्टर सर्किट का आ रहा था वो क्लियर हो गया है। गाड़ी को स्टार्ट करूँगा वापस से। वापस रीड करेंगे, देखते हैं इंजेक्टर सर्किट का फॉल्ट कोड आ रहा है क्या। यहाँ पे फ्यूल टेम्परेचर का आ रहा है क्योंकि डीजल फिल्टर गया हुआ है, और लेकिन हमारा जो इंजेक्टर का सर्किट का फॉल्ट कोड आ रहा था ओपन का वो क्लियर हो गया है। यहाँ पे देख सकते हो, वापस से रीड करके दिखाऊंगा। ये जो फॉल्ट कोड है ये हमारा डीजल फिल्टर का है, तो डीजल फिल्टर में चेंज करूँगा, वो आपको अगली वीडियो में बताऊँगा। लेकिन जो हमारा मिसिंग का प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया है। तो गाइस फाइनली गाड़ी हमारी रेडी हो गई है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद।